अच्छा बताओ मम्मा, आप कब से जाग रही हो? हाँ, कितनी देर हो गई आपको जागते हुए? अच्छा, आपको हिकअप्स आ रहे थे और मम्मा लिफ्ट ही नहीं करा रही? हाँ, गंदी मम्मा है फरीसा की। ओ, अच्छा बताओ क्या कहना है आपने? बताओ मम्मा को, बताओ क्या कहना है। अच्छा, बहुत गर्मी हो रही है, बहुत ज़्यादा गर्मी, हिकअप्स भी बहुत आ रही हैं। मम्मा आपको दूध दे दें? दूध पी ले मेरा बेटा। हाँ, हिकअप्स ख़त्म हो जाएंगी। दूध पी लो आप, हिकअप्स ख़त्म। ये देखें, फरीसा की मम्मा दूध लाई हैं। ये लो, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पीना है? नहीं, फरीसा ने दूध तो नहीं पीना। क्यों नहीं पी रही हो आप दूध? जब इतनी हिकअप्स आ रही हैं तो आप दूध क्यों नहीं पी रही? बता तो दो, बता तो दो। हाय हाय, एक बार तो बता दो, एक बार तो बता दो ना मम्मा। चलें जी, आप सब बताएं कि अगर आपके छोटे से बेबी को इस तरह के हिकअप्स आ रही होती हैं तो आप क्या करते हैं? दूध पिलाते हैं, कुछ और खिलाते हैं? अगर आपके पास कोई और मशवरा है तो प्लीज़ मुझे दीजिए, बिकॉज़ ऑफ़ आई एम न्यू मम्मी, मुझे कुछ नहीं पता, नया एक्सपीरियंस कर रहे हैं। तो जो एक्सपीरियंस्ड मम्मीज़ हैं, काइंडली अगर उन तक ये वीडियो पहुंचती है तो प्लीज़ मुझे बताइए कि मुझे क्या करना चाहिए हिकअप्स के लिए। फरीसा से बाय बाय, बाय बाय करो, बाय बाय। बाय बाय नहीं करना? बाय बाय कर दो ना मम्मा, बाय बाय कर दो ना। हाय हाय, बाय बाय।